इस जगह को हवाई जहाजों का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, जिसमें लाखों एरोप्लेन ऐसे ही खराब पड़े हैं। आखिर इनको इस तरह ऐसे कबाड़ में क्यों फेंका गया? ये कब्रिस्तान कौन से देश में है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जहाजों का ये कब्रिस्तान अमेरिका के टक्सन में है, जहां पर पिछले 104 सालों से ऐसे ही खराब जहाज को फेंका जा रहा है और अब दिन पर दिन इनकी संख्या बढ़ती जा रही है। ये एयर ग्रेवयार्ड 2600 एकड़ में फैला हुआ है, जिसकी देखभाल के लिए 500 वर्कर काम करते हैं। पहले इस कब्रिस्तान को देखने के लिए हजारों लोग आते थे, लेकिन अब यहाँ पर लोगों के आने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। लेकिन इतने सारे मिलिट्री एयरक्राफ्ट यहाँ क्यों रखे गए हैं? तो दोस्तों, जब कोई एयरक्राफ्ट खराब हो जाता है तो उसे यहाँ ले आकर खड़ा कर दिया जाता है, फिर उसके अंदर के सभी जरूरी पार्ट को निकालकर उसे ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। वीडियो पसंद आई हो सब्सक्राइब करें।